हेलो फ्रेंड्स, बहुत टाइम बाद वीडियो बनाने जा रही हूँ। तो इस दिवाली पे हम लाए हैं सैमसंग स्मार्ट ओवन, जो हमने ऑनलाइन बाय किया है। वैसे ये हमें मार्केट से 16,500 रुपीज़ का मिलता है, बट इस पे हमें 10,000 पे मिल गया है। इसकी अनपैकिंग कर दी थी हस्बैंड ने, तो बाहर में वीडियो बना रही हूँ। इसकी बहुत अच्छी पैकिंग थी, कुछ भी डैमेज नहीं हुआ, अच्छे से पैक हुआ आया है। तो इसका थोड़ा सा रिव्यू दे देती हूँ मैं। इसके साथ एक रोलर रिंग मिलती है जो नीचे सेट करनी होती है, और उसके ऊपर टर्न टेबल रखना होता है। ज़्यादातर हमें इस पे रख के ही जो भी बेक करना है या माइक्रोवेव कुक करना है वो इसमें ही करेंगे। इस पे ऑप्शन दिए गए हैं, बहुत तरह की रेसिपीज़ हैं, वही हमने नंबर्स दबाने हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम ये कुकिंग कर सकते हैं। इसमें पूरा डिटेल से दिया है। मेन इसका जो क्वालिटी है स्लिम फ्राई है। इसके ऊपर कुछ भी हम वेजिटेबल्स कट करके स्लिम फ्राई कर सकते हैं। पूरे ऑप्शन दिए हैं, कॉम्बी भी है। तो ये कन्वेक्शन का बटन है, जब भी कन्वेक्शन पे बेक करना है, एज ओवन करना हो तो ये दबाना है, नहीं तो माइक्रो का बटन दबाना है। चाइल्ड लॉक इसमें स्पेशल चीज़ है, जो चाइल्ड लॉक लगा सकते हैं ताकि बच्चे हाथ ना लगाएं। इसके साथ जो हमें ग्रिल के लिए सामान मिला है, ये 2 रैक्स हैं, एक हाई रैक है, एक लोअर है। इसके ऊपर ग्रिल कर सकते हैं। और उसके साथ एक हमें क्रस्ट प्लेट मिली है, जिसके ऊपर कुछ भी कुकीज़ बिस्किट कुछ भी बना सकते हैं, पिज़्ज़ा बेस बना सकते हैं। तो ये सब सामान ज़्यादा नहीं मिला है, बट फिर भी प्रॉफिट में है, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्काउंट मिल गया है इसके प्राइस में। तो ये हमने अलग से मंगवाए हैं। मिक्सिंग बाउल भी कहते हैं, ये माइक्रो में यूज़ हो जाएंगे। ये हमने सेपरेटली मंगवाए थे, ये भी ऑनलाइन ही। 15 मिलीलीटर 1000। इसके अंदर देखो, ये तीन साइज के बाउल हैं। बहुत अच्छी क्वालिटी है, कहीं से भी क्रैक नहीं है, कहीं से भी कुछ डैमेज नहीं हुआ, क्योंकि ये चाहिए थे। ओवन के साथ, माइक्रोवेव ओवन के साथ ज़्यादा नहीं आए बर्तन, तो हमने अलग से मंगवाए। ये कन्वेक्शन कुकवेयर, ये भी हमने अलग से मंगवाया है ब्रेड लोफ के लिए। घर में हम ब्रेड्स वगैरह बना सकते हैं। तो आपको इससे रिलेटेड मैं बहुत सारी रेसिपीज़ बताने वाली हूँ नेक्स्ट वीडियोस में। तो इसका जो माइक्रोवेव कन्वेक्शन का प्लग है, उसके लिए सॉकेट हमें थोड़ा बड़ा चाहिए होगा। एक वारंटी कार्ड मिला है। कुछ भी पार्ट डैमेज होता है तो वो हम एक्सचेंज करवा सकते हैं। बस इस पे अपना जो भी एक्सप्लेन करना है, नेम, मॉडल नेम, सब कुछ लिखना है। ये एक तरह का वारंटी कार्ड है। उसके बाद माइक्रोवेव ओवन इंस्ट्रक्शंस एंड कुकिंग गाइड बुकलेट भी मिली है, एक बहुत अच्छी है। बहुत ही इससे हमें सीखने को मिलेगा। हमें कुछ न्यू कर रहे हैं, पहली बार चला रहे हैं हम माइक्रोवेव ओवन, तो उसमें कंफ्यूज होने की बात नहीं है। इससे हम अलग अलग तरह की इंस्ट्रक्शंस देख सकते हैं, पूरा दिया है।
कन्वेक्शन कैसे चलाना है, माइक्रो कैसे चलाना है, रेसिपीज दी गई हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो हम इस बार दिवाली खुशी खुशी मना रहे हैं इस पे रेसिपीज़ बना के, तो आप भी ट्राई कीजिए ये माइक्रोवेव ओवन की रेसिपीज़। बाय बाय फ्रेंड्स।